एक बाथरूम में वाला कनेक्शन किया गया था। आज फिनिशिंग कर रहे हैं, फिनिशिंग करके आपको दिखाते हैं दोस्तों कैसा लग रहा है। वीडियो देखिए। ठीक है, स्मॉल बाथरूम है, सब प्लास्टिक का ही नल लग रहा है, वाटर टैंक कंपनी का। ये लग रहा सब ये फैन है, इसमें फ्लश लगेगा, फ्लश लगेगा। ये जाली है और ये आपका ये ओटी पेन है। ये आपका ठंडा लाइन है, ये गर्म लाइन है। तो शावर के लिए है, गीजर के लिए है। इसमें मिक्सर नहीं लगेगा दोस्तों, और ये शावर के लिए है काउंसिल, और ये आपका बेसिन के लिए है। हमारा पॉइंट दिए गए लगा के दिखा रहे हैं आपको, ठीक है। और बाहर में एक बेसिन लगेगा, इसी का भी तो लगा के दिखा रहे हैं। देखिए दोस्तों, अब बाथरूम कंप्लीट फिटिंग हो चुका है, और देख लीजिए जैसे आपको हम बताए थे, फ्लश लगने वाला था, फ्लश लग गया है। ये बेसिन लगा हुआ है। जिससे इसमें नल नहीं लगाया गया है, गर्म लाइन है। जब गीजर लगाएंगे तभी नल लगेगा इसमें। स्मॉल बाथरूम है, छोटा सा है। और उसका बाहर में भी बेसिन लगा हुआ, देख लीजिए। सभी में प्लास्टिक नल है। और ये भी एंगल का पॉइंट है दोस्तों, देख रहे हैं। इसमें तो कोमोड लगने का था, जो कोमोड अभी पार्टी नहीं लगाया है, बाद में लगेगा। और नीचे देख सकते हैं ये कोमोड का पॉइंट है। इसमें पोटी पेन और कोमोड दोनों अगल बगल था, और पोटी पेन लग गया, कोमोड नहीं लगा है, कोमोड बाद में लगेगा। जो पॉइंट है उसका देख रहे हैं, कोमोड का पॉइंट इसमें टाइल्स ऊपर में लगा हुआ है, तो निकल जाएगा। और एंगल का कोमोड के लिए था वो पॉइंट, कोमोड नहीं लगा इसलिए तो कल बंद है वो। इंजन का सिस्टम है, और बेसिन भी हिंजर गई है। प्लस करके देखते हैं कैसे हो रहा है।
दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि हमारी आने वाले नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।